कफ सिरप माफिया सह 3 जण कोर्ट चालाण। बलांगीर जिला तथा सहर में दीर्घ वर्षर माफियाराज चलाई आसुथिबा कफ सिरप माफिया राज जारी रही आसी, जहां अनेक समय पुलिस चढ़ाऊ कर माफिया मानकु तांको ठिकाना जगह पहुंचाई सारिथिबा बेले कमी नथिला माफिया साम्राज्य, जहां जिला सह सहर जनसाधारण चिंतार विषय पलटिथिला। जो निशा कारबार को परिचालित करुथिबा मुख्य मास्टरमाइंड आसामी धरा पड़ी नथिला पुलिस हाथ में, जहां बहु संघर्ष तथा माराथन प्रक्रिया पुलिस ड्रग्स माफियार मास्टरमाइंड को धरने उद्यम जारी रखिथिला। तेबे अनेक थर पुलिस हाथरू खसिबारे सक्षम होइथिला ड्रग्सर मास्टरमाइंड सानो नेगी। तेबे सूचना अनुसार गत नवेम्बर 28 तारिख में भुवनेश्वर बलांगीर आसुथिबा एक मैक्स पिकअप गाड़ी 11,000 कप सिरप बोतल को पुलिस जबत करिथिला एवं मास्टरमाइंड थिला सानो नेगी, जे कि गाड़ी फेरार मारिबारे सक्षम होइथिला और तार 2 जण सहयोगी गिरफ होइथिले। सेही दिनठू ड्रग्स माफिया सानो नेगी फेरार रही भुवनेश्वर में आत्मगोपन करिथिला, जहां नहीं बलांगीर पुईतला थाना रे केस नंबर 232/2019 रे मामला रुजु होइथिला। पुलिस नाकेदम कर रखिथिबा माफिया को संपूर्ण भाव दबन करने पई बलांगीर एसटीपीओ श्रीमंत बारिकंक तत्वावधान रे एक टीम गठन कर जायथिला, जेउथरे पुलिस को मिलिथिला सफलता। 2 दिन तले गठन होइथिबा टीम भुवनेश्वर जाई आत्मगोपन करिथिबा ड्रग्स माफिया सानोनेगी सह फारूक खान और अजित नंद को गिरफ करिबारे सक्षम होइथिला। गिरफ पर एमानकु कोर्ट चालाण कर जायथिला। एमानकुठु नगद 55,000 टंका 4टी मोबाइल फोन सह मास्टरमाइंड सानोनेगीर इनोभा गाड़ी को पुलिस जबत करिछि। एमानकु आहुरी अधिक तदंत कराजिबो और को जगहगुड़ी ड्रग्स माफिया राज चालुछि से सबुर पर्दाफाश कराजिबो बोली बलांगीर आरक्षी अध्यक्ष संदीप माडकर सांबादिक सम्मेलन में सूचना दैछन्ति। गत 28 नवेम्बर तारीख रे कुंद्रा थाना रे 10,600 कप सिरप बोतल में सीज करथिलु। इतरे ऑलरेडी 3 लोग धरा पड़ते। तापरे तांके जो अन्य सप्लायर थिले या अन्य तांकर फाइनेंसर थिले तांको पय आमे स्पेशल इन्वेस्टिगेशन करथिलु और तांकर सब पता चेष्टा करथिलु। तो से हेला परे आमे गुटे स्पेशल टीम तापय गठन करथिलु। से स्पेशल टीम नेतृत्व हमर एसडीपी बारी करथिले। से टीम पूरा खबर नहीं की। वर्तमान आज 3 लोग जो से केस इन्वॉल्व थिले से वर्तमान 3 लोगों को वर्तमान आज अरेस्ट कराई। ना है गोविंद नेगी अलिया सानू नेगी, द्वितीय है फारूक खान, तृतीय है अजित कुमार नंद। तो वर्तमान 3 लोग एक केस रे इनवॉल्वमेंट अच्छी। से फाइनेंशियली से ट्रेड सपोर्ट करते प्लस सब लॉजिस्टिक्स और जो सप्लाई होता बलांगीर और अन्य पश्चिम ओडिशा अन्य जिले में से सब सप्लाई करते। तो वर्तमान 3 लोगों को आम गिरफ करूँ, किंतु आम सागे सागे रिमांड आनिकी अन्य भी जो लिंक थी, अन्य भी जो फाइनेंशियल थे, अन्य भी जो लोकल लेवल रे सप्लायर थे भी आम वर्तमान भी चेष्टा करूँ। वर्तमान रिमांड आना जीव। रिमांड आना पर अन्य जिनस अन्य कि काम थिला कि या ऊपर लेवल रे से माल फुटे आनते कि जानते से विषय में कड़ाकड़ी इन्वेस्टिगेशन करूँ। और भी आम पब्लिक को सचेतन करूँ कि कप सिरप बिजनेस इलीगली हम कथा नहीं। और ऑलरेडी कहूँ कि खाली हमको अरेस्ट आम करूना, अरेस्ट करके सागे सागे आज रिमांड आना हो। रिमांड आनला जो लोग इनवॉल्व थे या जंगे जंगे लिंक थी पछे आम लगे और नो वन विल बी स्पेयर्ड। जो ये बिजनेस इनवॉल्व अच्छी डायरेक्टली इनडायरेक्टली एक्सप्लिसिटली इम्प्लिसिटली समस्त को समस्त अगेंस्ट पुलिस एक्शन नहीं होगा। नो वन विल बी स्पेयर्ड। तो जो टीम नेतृत्व बारिक कर मुझे गोटे रिवार्ड डिक्लेयर करूँ। आगामी दिन में नॉट ओनली पश्चिम ओडिशा नॉट ओनली बलांगीर बट पश्चिम ओडिशा जो पूरा लिंक अच्छी से लिंक आम डिस्ट्रॉय कर सक्सेसफुल हो। बलांगीर जिला बेलपड़ा ब्लॉक भोजराज दंडसेना रिपोर्ट ओडिशा टाइम्स।